फेफड़ों में जमा बलगम है और आप बार बार इससे परेशान रहते हैं, बार बार खांसते हैं या पब्लिक प्लेस में बार बार आप थूकते रहते हैं, तो आपको इसका परमानेंटली सॉल्यूशन बता रहा हूँ। आपको करना क्या है, 2 तेजपात के पत्ते, 2 गिलास पानी और 4 लौंग। इन पत्ते और लौंग को 2 गिलास पानी में डाल के अच्छे से तब तक उबालिए जब तक यह पानी 2 गिलास का 1 गिलास नहीं रह जाता। इसे आप सुबह खाली पेट पिएंगे तो आप देखेंगे 5 से 6 दिन में आपका बलगम साफ होने लगेगा, अंदर से निकल के आने लगेगा और आप हल्का हल्का फील करने लगेंगे।